स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ केमिस्ट्री। द पर्पज ऑफ स्टार्टिंग दिस चैनल इज टू मेक द सब्जेक्ट ऑफ केमिस्ट्री सिंपलर, इजियर एंड टू मेक द कॉन्सेप्ट्स ऑफ केमिस्ट्री क्लियर टू द स्टूडेंट्स ऑफ 11th एंड 12th स्टैंडर्ड विच आर गोइंग टू अपियर फॉर बोर्ड एग्जामिनेशन, नीट एग्जामिनेशन, JEE एंड अदर अलाइड एंट्रेंस एग्जामिनेशंस। आई विल अपलोड नंबर ऑफ वीडियोज कवरिंग द सिलेबस ऑफ 11th एंड 12th स्टैंडर्ड केमिस्ट्री। यू गो थ्रू ऑल दिस वीडियोज एंड इफ यू लाइक दिस वीडियोज देन यू विल सब्सक्राइब माई चैनल। You will have to share it amongst your friends so that they will also get benefited, and you will have to press the bell button also. Thank you. चालू कर। So in this first video of physical chemistry PC of standard 11, we shall start with this unit named as some basic concepts of chemistry. Now in this chapter, first of all, we have to define some basic terms involved in chemistry. The simplest term that commonly we have to come across is matter. What is matter? You know the definition of matter. Everything around us may be living or may be non-living is called matter, and every matter has some mass and every matter has some volume, that is, it occupies some space. So matter can be defined as anything around us, may be living, may be non-living, which has some mass and which occupies some space. Ab example batane ki avashyakta nahi, to common. So everything around us which is having some mass and which occupies some space is called matter. Matter is also called substance. So every substance, everything around us is called matter, which is having some mass and which occupies some space. Substance may be pure, may be impure. And impure substance is called mixture. वो classification अपन बाद में देंगे. Pure substances. Pure substances can be classified into two types. First type of pure substance is known as element, and second type of pure substance is known as compound. Now we shall define the term elements and compounds. In long-form periodic table, 118 elements are placed in increasing order of their atomic numbers in vertical columns called groups and horizontal rows called periods. We have to define the term elements, and then we have to define the term compounds. There are different definitions of elements, but the simple definition of element we shall consider here. What are elements? Ab elements ki definition lene ke pehle apan ek example denge, और एग्जांपल पर से फिर एलिमेंट की अपन डेफिनेशन देंगे। मान लो अपन ने वाटर लिया। वाटर इज अ पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। इसमें मान लो अपन ने थोड़ा सा डाइल्यूट H2SO4 सल्फ्यूरिक एसिड ऐड किया, इसको एसिडिफाई किया सो दैट इट विल बिकम गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। और ये जो एसिडिफाइड वाटर है, इसमें से अगर अपन ने इलेक्ट्रिक करंट पास किया तो ये जो वाटर है इसका डिकम्पोजिशन होता है और इससे दो प्रकार के सब्सटेंसेस फॉर्म होते हैं। उसमें का एक एन हाइड्रोजन और दूसरा एन ऑक्सीजन। ये गैसियस है, ये भी गैसियस है। हाइड्रोजन गैस इज लिबरेटेड एट कैथोड एंड ऑक्सीजन गैस इज लिबरेटेड एट एनोड। और इनके वॉल्यूम्स अगर अपन ने मेजर किए प्रैक्टिकली तो अपने को दिखाई देगा कि हाइड्रोजन का वॉल्यूम ऑक्सीजन के वॉल्यूम के डबल आता है, यानी इनका वॉल्यूम का जो रेशियो रहता है वो 2:1 रहता है।
या इनके मासेस अगर अपन ने मेजर किए तो हाइड्रोजन का जितना मास रहेगा उसके 8 times मास ऑक्सीजन का रहेगा, इनके मास का रेशियो 1:8 रहेगा। कहने का मतलब ये जो सब्सटेंस है वाटर, इट कैन बी डिकम्पोज इनटू टू सिंपलर सब्सटेंसेज, दैट इज हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, बाय पासिंग इलेक्ट्रिक करंट थ्रू एसिडिफाइड वाटर। बट दिस हाइड्रोजन कैनॉट फर्दर बी डिकम्पोज इनटू सिंपलर सब्सटेंसेज बाय एनी फिजिकल और केमिकल मेथड। ऑक्सीजन कैनॉट फर्दर बी डिकम्पोज इन सिंपलर सब्सटेंसेज बाय एनी फिजिकल और केमिकल मेथड। सच सब्सटेंसेज लाइक हाइड्रोजन ऑक्सीजन विच कैनॉट फर्दर बी डिकम्पोज इनटू सिंपलर सब्सटेंसेज बाय एनी फिजिकल और केमिकल मेथड्स, सच सब्सटेंसेज आर कॉल्ड एलिमेंट्स। सो एलिमेंट कैन बी डिफाइंड एज ए प्योर सब्सटेंस विच कैनॉट फर्दर बी डिकम्पोज into simpler substances by any physical or chemical methods. Hydrogen is an example of element, oxygen is an example of element. There are 118 elements known which are given in long form of periodic table. So elements can be defined as the pure substances which cannot further be decomposed into simpler substances by any physical or chemical methods. Water is not an example of element because water can be decomposed into hydrogen and oxygen by passing electric current through acidified water. Water is an example of compound. Now we shall define the term compound. What is compound? Compound can be defined as a pure substance which is obtained by the chemical combination of two or more elements इन डेफिनेट प्रपोर्शन बाय मास। दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स एक दूसरे के साथ में अगर केमिकली कंबाइन होते हैं, मतलब उनके बीच में केमिकल रिएक्शन होती है, तो उनका कॉम्बिनेशन का जो मास का प्रपोर्शन रहेगा वो फिक्स रहेगा। दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स अगर एक दूसरे से केमिकली कंबाइन होते हैं इन डेफिनेट प्रपोर्शन बाय मास, तो जो प्योर सब्सटेंस, जो एक नया सब्सटेंस फॉर्म होगा वो प्योर सब्सटेंस यानी कंपाउंड। कंपाउंड इज डिफाइंड as a pure substance which is obtained by the chemical combination of two or more elements in definite proportion by mass. For example, hydrogen ये element है, oxygen ये भी element है। Hydrogen and oxygen, these two elements can combine with each other chemically, और उनके कंबाइन होने का मास का प्रोपोर्शन रहेगा 1 part बाय मास ऑफ हाइड्रोजन कंबाइंस विद 8 part बाय मास ऑफ ऑक्सीजन एंड देयर इज फॉर्मेशन ऑफ ए सब्सटेंस दैट इज वाटर, एंड वाटर इज एन एग्जांपल ऑफ कंपाउंड। सो वाटर इज ऑब्टेन्ड बाय द केमिकल कॉम्बिनेशन ऑफ टू एलिमेंट दैट इज हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन इन द डेफिनेट प्रपोर्शन बाय मास, and the definite proportion by mass is generally 1:8. Another example, sodium ये element है, it combines with chlorine chemically and there is formation of compound that is sodium chloride, और इनका combine होने का जो mass का proportion रहता है वो generally 35.5 रहता है। एलिमेंट का भी फर्दर क्लासिफिकेशन है, कंपाउंड का भी फर्दर क्लासिफिकेशन है, वो अपन आगे लेने वाले हैं सब्सटेंसेस के क्लासिफिकेशन। सो प्योर सब्सटेंसेस कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू टाइप्स, एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स। एलिमेंट्स आर द प्योर सब्सटेंसेस विच कैनॉट फर्दर बी डिकम्पोज इनटू सिंपलर सब्सटेंसेस बाय एनी फिजिकल और केमिकल मेथड्स। And compounds can be defined as the pure substances which are obtained by the chemical combination of
two or more elements in definite proportion by mass, and compound can be decomposed into simpler substances, that is, they are constituent elements not by physical method but by chemical method. Now we have to define the term atom. What is an atom? Atom can be defined as the smallest particle of an element. Alag-alag definitions. Atom can be defined as smallest particle of an element which may or may not have pre-existence, but which takes part in a chemical reaction. That is the definition of an atom. Atom is an element ka smallest particle. और ये जो एटम है, एलिमेंट का स्मॉलेस्ट पार्टिकल, इट मे और मे नॉट हैव फ्री एग्जिस्टेंस, दैट इज इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस, दैट इज स्टेबिलिटी. एंड एलिमेंट का जो एटम है वो स्टेबल भी हो सकता है या अनस्टेबल भी हो सकता है. कुछ एलिमेंट्स के एटम स्टेबल है, कुछ एलिमेंट्स के एटम्स अनस्टेबल है. जैसा हेलियम का एटम स्टेबल है यस ही, लेकिन हाइड्रोजन का एटम यस अनस्टेबल है. इसको प्री एग्जिस्टेंस है, इसको प्री एग्जिस्टेंस नहीं है. सो एटम इज द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट विच मे और मे नॉट हैव प्री एग्जिस्टेंस, बट एटम्स टेक पार्ट इन केमिकल रिएक्शंस. जब केमिकल रिएक्शन होते हैं तब एटम्स एक दूसरे के साथ में कंबाइन होते हैं. और आगे होगा ये, एटम्स ऑफ एलिमेंट्स कैन कंबाइन विद ईच अदर बाय द लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन और बाय द गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन और बाय द शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन. For example, sodium atom combines with chlorine atom to form sodium chloride, and sodium loses electron, chlorine gains electron, and then there is formation of sodium chloride. So atoms take part in chemical reactions. Atoms of elements combine with each other in chemical reaction by the loss of electron or by the gain of electron or by the sharing of electron. So this is the simple definition of an atom. Atom is defined as the smallest particle of an element which may or may not have pre-existence but which takes part in a chemical reaction. Atom may be stable, atom may be unstable. Hydrogen ka jo atom hai, yes, ye unstable hai. Hydrogen ke jo atoms immediately ek dusre ke sath mein combine honge aur H2 form hoga. H2N hydrogen ka molecule hai. Uski definition apne ko iske baad mein lene ki. ऑक्सीजन का एटम अनस्टेबल है, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल फॉर्म होता है. नाइट्रोजन का एटम अनस्टेबल है, नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल फॉर्म होता है. हीलियम का एटम स्टेबल है, ये एटॉमिक फॉर्म में रहेगा. आर्गन का एटम स्टेबल है, ये भी एटॉमिक फॉर्म में ही रहेगा. सो एटम मे और मे नॉट हैव प्री एग्जिस्टेंस बट इट टेक्स पार्ट इन ए केमिकल रिएक्शन. तो ये हो गया एटम की डेफिनेशन. नाउ वी हैव टू डिफाइन the term molecule. What is molecule? Molecule can be defined as the smallest particle of an element or compound having pre-existence but यहाँ पर मैं generally लिख रहा हूँ, but generally कभी कभी होता है, but generally does not take part in a chemical
reaction. Molecule is the smallest particle of an element or compound. Molecule element का भी हो सकता है, compound का भी हो सकता है. Element या compound का ऐसा smallest particle जो कभी भी stable ही रहेगा, unstable नहीं रहेगा. It will have free existence always. But molecules generally, not always, generally do not take part in chemical reactions. Because generally molecules do not have any tendency to lose, to gain or to share electrons. लेकिन आजकल ऐसे बहुत सारे compounds है which are obtained by the chemical combination of molecules. Those compounds are called molecular compounds. इसलिए यहाँ पर मैंने term use की है generally. The smallest particle of an element or compound having pre-existence but which generally does not take part in a chemical reaction is called molecule. तो molecule element का भी हो सकता है, molecule compound का भी हो सकता है. Atom सिर्फ element का रहेगा, ये फर्क ध्यान में रखना. Atom ये जो term है ये सिर्फ element के लिए है, molecule term दोनों के लिए है. Element के लिए भी है और compound के लिए भी है. Molecule element का भी हो सकता है, compound का भी हो सकता है. मॉलिक्यूल कभी भी स्टेबल ही रहेगा और मॉलिक्यूल जनरली केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं होता क्योंकि मॉलिक्यूल की टेंडेंसी जनरली इलेक्ट्रॉन लूज करने की या गेन करने की या शेयर करने की नहीं रहती. इसलिए मॉलिक्यूल जनरली डज नॉट टेक पार्ट इन केमिकल रिएक्शन. और मॉलिक्यूल इज ऑब्टेन्ड बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ टू और मोर एटम्स ऑफ सेम और डिफरेंट एलिमेंट्स. एक ही एलिमेंट के या अलग अलग एलिमेंट के दो या दो से ज़्यादा एटम्स एक दूसरे के साथ में केमिकली कंबाइन होते हैं, बॉन्ड्स फॉर्म होता है और उससे जो बड़ा पार्टिकल फॉर्म होगा, बिगर पार्टिकल फॉर्म होगा जो कि स्टेबल रहेगा, दैट बिगर पार्टिकल विल बी कॉल्ड मॉलिक्यूल. एंड मॉलिक्यूल विल कंसिस्ट ऑफ टू और मोर एटम्स, मे बी ऑफ सेम एलिमेंट, मे बी ऑफ सेम कंपाउंड. अब मॉलिक्यूल एलिमेंट का भी फॉर्म हो सकता है, कंपाउंड का भी फॉर्म हो सकता है. देन व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स एंड मॉलिक्यूल्स ऑफ compounds. Now we shall consider examples of molecules of elements and molecules of compounds. पहले elements के molecules के example. Hydrogen ये element है और hydrogen का जो atom है उसका symbol है H. और ये जो हाइड्रोजन एटम है ये अनस्टेबल है. हाइड्रोजन के दो एटम्स इमीडिएटली एक दूसरे के साथ में कंबाइन होते हैं और एस टू फॉर्म होता है. एस टू या हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल है, ये स्टेबल है. अगर अपन ने हाइड्रोजन गैस लिया तो हाइड्रोजन गैस में हाइड्रोजन के लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स रहेंगे क्योंकि हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स को फ्री एग्जिस्टेंस है. हर एक मॉलिक्यूल में दो हाइड्रोजन एटम भी रहेंगे लेकिन वो दो हाइड्रोजन एटम एक दूसरे से कोवेलेंटली बॉन्डेड रहेंगे, फ्री स्टेट में नहीं रहेंगे. सो हाइड्रोजन गैस विल कंसिस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ हाइड्रोजन बिकॉज हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स आर हैविंग फ्री एग्जिस्टेंस. तो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ मॉलिक्यूल ऑफ एन एलिमेंट. हाइड्रोजन का जो मॉलिक्यूल है उसका फॉर्मूला एस टू. ऑक्सीजन एलिमेंट है उसका सिंबल वो है, वो यानी ऑक्सीजन का एटम, ये अनस्टेबल है. ऑक्सीजन के दो एटम्स इमीडिएटली एक दूसरे के साथ में कंबाइन होते हैं, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल फॉर्म होता है. ऑक्सीजन गैस अगर अपन ले लिया, ऑक्सीजन गैस में ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स रहेंगे फ्री स्टेट में, ऑक्सीजन के एटम्स नहीं रहेंगे. ऑक्सीजन का मॉलिक्यूलर फार्मूला वो टू है. ऑक्सीजन का एलोट्रॉप भी है वो जोन, उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला वो थ्री है. नाइट्रोजन का एटम अनस्टेबल है, उसका भी मॉलिक्यूल फॉर्म होता है फार्मूला एन टू. फॉस्फरस का एटम अनस्टेबल है, उसका भी मॉलिक्यूल फॉर्म होता है P4. सल्फर के सल्फर का भी मॉलिक्यूल फॉर्म होता है, इसका फॉर्मूला है SH. दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स. नाउ वी शैल कंसीडर एग्जाम्पल्स ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स. कंपाउंड्स के एग्जाम्पल्स और उनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला. जैसे वाटर इज एन एग्जाम्पल ऑफ कंपाउंड और वाटर का फॉर्मूला अपन ऐसा लिखते हैं. ये जो फार्मूला है ये वाटर का मॉलिक्यूल रिप्रेजेंट करता है, देयरफॉर इट इज कॉल्ड मॉलिक्यूलर फार्मूला ऑफ वाटर. दीज आर द मॉलिक्यूलर फार्मूला ऑफ एलिमेंट्स. नाउ हियर वी शैल कंसीडर द मॉलिक्यूलर फार्मूला ऑफ कंपाउंड्स. वाटर का मॉलिक्यूलर फार्मूला है H2. इसका मतलब वाटर का अगर अपन ने एक मॉलिक्यूल लिया तो उसमें हाइड्रोजन के दो एटम्स रहेंगे और ऑक्सीजन का एक एटम रहेंगे.
हाइड्रोजन क्लोराइड उसका मॉलिकुलर फार्मूला HCl है, सल्फ्यूरिक एसिड का मॉलिकुलर फार्मूला H2SO4 है, नाइट्रिक एसिड का मॉलिकुलर फार्मूला HNO3 है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का मॉलिकुलर फार्मूला NaOH है। दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स। इस मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन के दो एटम्स, ऑक्सीजन का एक एटम, इसमें हाइड्रोजन का एक, ऑक्सीजन क्लोरीन का एक, इसमें हाइड्रोजन के दो, सल्फर का एक, ऑक्सीजन के चार, हाइड्रोजन का एक, नाइट्रोजन का एक, ऑक्सीजन के तीन, सोडियम का एक, ऑक्सीजन का एक और हाइड्रोजन का एक। सो दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स एंड दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स। नाउ यू विल फाइंड दैट देयर इज डिफरेंस बिटवीन मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स एंड मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स। ये जो एलिमेंट्स के मॉलिक्यूल्स है, इन मॉलिक्यूल्स में दो या दो से ज़्यादा एटम्स रहेंगे, लेकिन वो एटम्स एक ही एलिमेंट के रहेंगे। जैसे इसमें हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल में, हाइड्रोजन के एक मॉलिक्यूल में दो एटम्स है, लेकिन दोनों के दोनों हाइड्रोजन के ही एटम्स हैं। इसमें ऑक्सीजन के दो एटम्स हैं, इसमें ओजोन के तीन एटम्स हैं, इसमें नाइट्रोजन के दो एटम्स हैं, इसमें फॉस्फोरस के चार एटम्स हैं, इसमें सल्फर के 8 एटम्स हैं। सो मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स, मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स कंसिस्ट ऑफ टू और मोर एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट। मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स कंसिस्ट ऑफ टू और मोर एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट, एंड दैट इज व्हाई दिस मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स आर ऑल्सो कॉल्ड होमो एटॉमिक मॉलिक्यूल्स। होमो ये ग्रीक वर्ड है, होमो का मतलब होता है यूनिफॉर्म, सेम, इक्वल। मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स आर कॉल्ड होमो एटॉमिक मॉलिक्यूल्स बिकॉज दे कंसिस्ट ऑफ टू और मोर एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट। ऑन द अदर हैंड मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स कंसिस्ट ऑफ टू और मोर एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स, एंड दैट इज वाई मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स आर नोन एज हेटेरोटॉमिक मॉलिक्यूल्स। एलिमेंट्स के जो मॉलिक्यूल्स है वो होमो एटॉमिक है, और कंपाउंड के जो मॉलिक्यूल्स है वो हेटेरोटॉमिक है। हेटेरो का मतलब डिफरेंट, होमो का मतलब सेम। इन मॉलिक्यूल्स में एक ही एलिमेंट के दो या दो से ज़्यादा एटम्स रहेंगे, और इन मॉलिक्यूल्स में दो या दो से ज़्यादा एटम्स रहेंगे लेकिन डिफरेंट एलिमेंट्स हैं। तो कहने का मतलब मॉलिक्यूल एलिमेंट का भी रहता है, मॉलिक्यूल कंपाउंड का भी रहता है। एलिमेंट के मॉलिक्यूल में दो या दो से ज़्यादा एटम्स रहेंगे एक ही एलिमेंट के, और कंपाउंड के एक मॉलिक्यूल में दो या दो से ज़्यादा एटम्स रहेंगे लेकिन वो डिफरेंट एलिमेंट्स के रहेंगे। दैट इज द डिफरेंस बिटवीन मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स एंड मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स। अगर मॉलिक्यूल में दो एटम्स है तो उसको अपन कहेंगे डायटोमिक मॉलिक्यूल, ये डायटोमिक मॉलिक्यूल है, ये ट्राइटोमिक मॉलिक्यूल है, ये डायटोमिक मॉलिक्यूल है, ये टेट्राटोमिक मॉलिक्यूल है, ये ऑक्टाटोमिक मॉलिक्यूल है। वाटर का मॉलिक्यूल ट्राइटोमिक है, ये स्टील का मॉलिक्यूल डायटोमिक है। तो मॉलिक्यूल में जितने नंबर ऑफ एटम्स रहेंगे उसको अपन कहेंगे उस मॉलिक्यूल की एटोमिसिटी। हाइड्रोजन की एटोमिसिटी 2 है, ऑक्सीजन की 2 है, ओजोन की 3 है, नाइट्रोजन की 2 है, फॉस्फोरस की 4 है, सल्फर की 8 है, वाटर की 3 है। एटोमिसिटी ऑफ मॉलिक्यूल ऑफ एन एलिमेंट और कंपाउंड कैन बी डिफाइंड एज द नंबर ऑफ एटम्स ऑफ एलिमेंट्स प्रेजेंट इन वन मॉलिक्यूल ऑफ दैट एलिमेंट और कंपाउंड। अब मान लो अपन ने हेलियम लिया, तो हेलियम का एटम स्टेबल है, वो एटमिक फॉर्म में रहेंगे, उसका मॉलिक्यूल नहीं फॉर्म होगा, लेकिन इसको भी अपन मॉलिक्यूल कंसिडर कर सकते हैं। इसको अपन कहेंगे मोनो एटॉमिक मॉलिक्यूल। हेलियम एटम कैन बी कंसिडर एज मोनो एटॉमिक मॉलिक्यूल ऑफ हेलियम। सोडियम एटम कैन कंसिडर एज मोनो एटॉमिक मॉलिक्यूल ऑफ सोडियम। मैग्नीशियम एटम कैन बी कंसिडर एज मोनो एटॉमिक मॉलिक्यूल ऑफ मैग्नीशियम। और एक टर्म अपने को यहाँ पर डिफाइन करने के, दैट इज कॉल्ड आयन। आयन यानी आयन में एक एटम भी हो सकता है और एक से ज्यादा एटम भी हो सकता है। आयन कैन बी डिफाइंड एज एन एटम और ग्रुप ऑफ एटम्स कैरिंग चार्ज, मे बी पॉजिटिव चार्ज,
मे बी निगेटिव चार्ज। एक एटम या एक से ज्यादा एटम का ग्रुप जिस पर चार्ज है, एक तो पॉजिटिव टाइप ऑफ चार्ज है या निगेटिव टाइप ऑफ चार्ज है, दैट इज कॉल्ड आयन। एटम पर किसी प्रकार का चार्ज नहीं रहता, मॉलिक्यूल भी पर भी किसी प्रकार का चार्ज नहीं रहता। एटम इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, मॉलिक्यूल इज ऑल्सो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, बट आयन इज नॉट इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। आयन विल हैव आइदर पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज। जैसे Cl निगेटिव आयन है, इसका नाम क्लोराइड आयन है। Na पॉजिटिव आयन है, इसका नाम सोडियम आयन है। Mg डाई पॉजिटिव आयन है, इसका नाम मैग्नीशियम आयन है। SO4 डाई निगेटिव आयन है, इसका नाम सल्फेट आयन है। NH4 पॉजिटिव आयन है, इसका नाम अमोनियम आयन है। कुछ आयन्स पर पॉजिटिव टाइप का चार्ज रहता है, कुछ आयन्स पर निगेटिव टाइप का चार्ज रहता है। ये पॉजिटिवली चार्ज आयन है, इसमें एक ही एटम है। ये पॉजिटिवली चार्ज आयन है, इसमें भी एक ही एटम है। ये भी पॉजिटिवली चार्ज एटम है, लेकिन इसमें पांच एटम्स है। एक नाइट्रोजन का एटम है, चार हाइड्रोजन के एटम्स है। ये निगेटिवली चार्ज आयन है, इसमें एक ही आयन है। ये निगेटिवली चार्ज आयन है, लेकिन इसमें एक सल्फर एटम और चार ऑक्सीजन एटम्स। तो आयन में एक एटम भी हो सकता है या एक से ज़्यादा एटम भी हो सकते हैं। और आयन पर एक तो निगेटिव टाइप का चार्ज रहेंगे, नहीं तो पॉजिटिव टाइप का चार्ज रहेंगे। सो एटम कैन बी, आयन कैन बी डिफाइंड एज एन एटम और ग्रुप ऑफ एटम कैरिंग चार्ज, मे बी पॉजिटिव चार्ज और मे बी निगेटिव चार्ज। फिर आयन के भी दो टाइप्स है, पॉजिटिवली चार्ज आयन्स एंड निगेटिवली चार्ज आयन्स। पॉजिटिवली चार्ज आयन्स आर कॉमनली नोन एज कैटायन्स एंड निगेटिवली चार्ज आयन्स आर कॉमनली नोन एज एनायन्स। जैसे Na पॉजिटिव, Mg डाई पॉजिटिव, NH4 पॉजिटिव, दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ कैटायन्स। Cl निगेटिव, SO4 डाई निगेटिव, NO3 निगेटिव, दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ एनायन्स। अब ये जो कैटायन है, इसमें एक ही एटम है, तो इसको अपन कहेंगे मोनो एटॉमिक कैटायन। ये भी मोनो एटॉमिक कैटायन, इसको अपन कहेंगे पॉली एटॉमिक कैटायन। ये मोनो एटॉमिक एनायन है और ये पॉली एटॉमिक एनायन है। सो कैटायन्स एंड एनायन्स कैन फर्दर बी क्लासिफाइड इनटू टू टाइप्स। पहला टाइप मोनो एटॉमिक और दूसरा टाइप पॉली एटॉमिक, यानी जिसमें दो या दो से ज़्यादा एटम्स रहेंगे। तो ये हो गया आयन की डेफिनेशन। आयन इज डिफाइंड एज एन एटम और ग्रुप ऑफ एटम कैरिंग आइदर पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज। मैटर की डेफिनेशन अपन ने ली। मैटर कैन अंडरगो डिफरेंट टाइप्स ऑफ चेंजेस। ये सब आपका टेंथ में हुआ है। और मैटर में होने वाले जो चेंजेस है, दो वो दो प्रकार के चेंजेस हुए थे। जैसे पहले प्रकार का चेंज यानी फिजिकल चेंज, और दूसरा प्रकार का चेंज यानी केमिकल चेंज। और ये जो फिजिकल चेंज है, इसमें मैटर की सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज होती है, केमिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल कंपोजिशन चेंज नहीं होता। जैसे सॉलिड को मेल्ट किया तो लिक्विड होता है, लिक्विड को इवेपोरेट किया तो उसका गैसीय स्टेट में कन्वर्शन होता है। दीज आर द सम एग्जांपल्स ऑफ फिजिकल चेंजेस। और केमिकल चेंज का मतलब केमिकल रिएक्शन, इसमें सब्सटेंस मैटर के फिजिकल प्रॉपर्टीज में और केमिकल प्रॉपर्टीज में, दोनों प्रॉपर्टीज में चेंजेस होते हैं। वहाँ पर एक नया केमिकल कंपाउंड फॉर्म होता है, केमिकल कंपोजिशन उसमें चेंज होता है। दैट टाइप ऑफ चेंज इज कॉल्ड केमिकल चेंज। फॉर एग्जाम्पल, हाइड्रोजन कंबाइंस विद ऑक्सीजन टू फॉर्म वाटर, दैट इज एन एग्जाम्पल ऑफ केमिकल चेंज। तो चेंजेस दो प्रकार के हैं, फिजिकल चेंज एंड केमिकल चेंज। इसको ज़्यादा डीप में जाने की अपने को आवश्यकता है। अब केमिस्ट्री, ये जो ब्रांच है साइंस की, इसमें अपने को क्या स्टडी करने का है केमिस्ट्री के डेफिनेशन। ये जो ब्रांच है केमिस्ट्री की, इसमें अपने को अलग अलग प्रकार के मैटर्स, उनकी
फिजिकल प्रॉपर्टीज, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज, उन मैटर में होने वाले चेंजेस, फिजिकल चेंजेस, केमिकल चेंजेस, और उनसे रिलेटेड जो लॉज है, इन सब का स्टडी करने का है अपने को इस केमिस्ट्री के ब्रांच में. सो केमिस्ट्री कैन बी डिफाइंड एज द ब्रांच ऑफ साइंस विच डील्स विद द स्टडी ऑफ मैटर, कंपोजिशन ऑफ मैटर, स्ट्रक्चर ऑफ मैटर, चेंजेस टेकिंग प्लेस इन मैटर, दैट इज फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस, लॉज रिलेटिंग देम. इन सब का स्टडी करने वाली साइंस की एक ब्रांच एंड ए केमिस्ट. इट्स ओके ना.